ये नट कल टूट गया था तो 6 नए नट लगाया हूँ और अभी देखो ये हाथ से खुल रहा है। ये इसको आज टाइट करेंगे। जैक भी छोटे से ही है जो कि स्वराज ने दिया था ट्रैक्टर के साथ। देखो इस पे लिखा है 25 टन, बट ये अगर इसको मैं 2 टन भी उठाऊं तो टूट जाता है। मेरे साथ ऐसा हो चुका है।